मित्रों नमस्कार। मैं वैद्य रत्नम संदीप पटेल, ट्रेडिशनल आयुर्वेदा, मानो या ना मानो, बिलीव और नॉट। काफ़ी लंबे ब्रेक के बाद आज मैं वापस आपके सामने आया हूँ। माफ़ी चाहता हूँ, कोविड ट्रीटमेंट में मैं बिजी था, इसके लिए थोड़ा डिसकंटिन्यू था। आज इसी कोविड में काम लगने वाली औषध कंठकारी के बारे में बताना चाहता हूं। जिस औषध का प्रयोग मैंने मेरी कोरोवाइल टैबलेट में किया है, जिसका नाम है कोरोवाइल टैबलेट, उसके अंदर मैंने एक पार्ट यूज किया है। 29 कंटेंट्स में से एक पार्ट है कंठकारी लवण। तो कंठकारी का लवण बनाना है। कंठकारी लवण कफ डिसीज में, वायरल इन्फेक्शन में ड्रग ऑफ चॉइस। जब भी फेफड़े में कफ फिट हो जाता है, गठन सी हो जाती है, ब्लॉकेजेस हो जाता है, फाइब्रोसिस हो जाता है, तभी कंठकारी लवण मास्टर औषध है। तो इस कोविड की सिचुएशन में कंठकारी लवण जरूर यूज कीजिए। दूसरा प्रयोग, अगर आपको कफ है, इस सिचुएशन में भी मैं यूज करता हूं। तो उसको रूट लिया है मैंने, और रूट को मैंने उसका पाउडर बना करके डिकॉक्शन बनाया है। डिकॉक्शन मतलब कसाई बनाया है। 10 ग्राम कषाय रूट का चूर्ण बना करके 16 गुना पानी, 1.6 लीटर पानी में से उसका चौथा भाग बना करके उस कसाई को सुबह दोपहर शाम देता हूं। इस अवस्था में बहुत फायदा होता है। कफ कारक डिसीज में कफ निसारक करके ये बहुत बेस्ट औषध है। वैद्यकीय सलाह अति आवश्यक है। ऐसी सिचुएशन में आप कंठकारी यूज कीजिए, लोगों को बेनिफिट दीजिए, लोगों को लाभदायी हो जाइए। दिस इज ट्रेडिशनल आयुर्वेदा, मानो या ना मानो, बिलीव और नॉट, गेट सक्सेस। थैंक यू वेरी मच।